शनिवार देवी क्या करें क्या न करें क्या करें श्रीयंत्र पर ही तापस करें श्रीयंत्र की अंगूठी धारण करें तो उसके देवता है ही मैं पर कनिष्ठ ईश्वर पर उच्चारण करें गुरु शुक्रवार को लेकर गुरु के निष्ठान का निष्ठान को अर्पण करें क्या ना करें श्रीयंत्र की अंगूठी बिना कोई श्रीयंत्र की अंगूठी के बिना कोई दूसरी अंगूठी धारण ना करें घर में गुरु ने श्रीयंत्र के सिवा दूसरे पुरुषों की पूजा ना करें विधवा श्रीयंत्र से कोई भी धारण स्वीकार ना करें यह देवी का शिक्षा ఈ విధంగా ఈ సంవత్సరం ప్రతి రాశి ప్రతి నక్షత్రం ఏం చేయాలో చేయకూడదు చెప్పిన ఇంత పాటిస్తే చాలు ఇంకా గట్టిగా నేను పోకుండా మీకు ఈ చిన్న సమర్పణతో మీ జీవితంలో మీ జీవితం అంతా బాగా గడవాలని చెప్పడం జరిగింది. కాబట్టి దీనికి సంబంధించిన ఈ పుస్తకాలు ఇక్కడే మీకు దొరుకుతాయి. నేను ఎప్పుడు అడుగుతాను మా మీకు చేసిన యొక్క పూజా స్వరూపి మీరు గ్రహించవచ్చు. మీరు రేపు వర్షం సంవత్సరం అంతా ఇంకా పాటిస్తే మీ జీవితం సుఖంగా ఆనందంగా గడుస్తుందని అనుకుంటున్నాను. నేను చేసిన ఈ క్రియ మీ అందరికీ సూక్ష్మంలో పక్షంలాగా పనిచేస్తుంది. కనుక నేను మీ నక్షత్ర రాశిని అనుసరించి ఆహా కార్యాలు చేయండి నేను చెప్పిన వాటి మనం చూస్తున్నది ఏంటంటే కరోనా మహమ్మారి వల్ల చాలా ఇబ్బందులు అందరికీ పెరుగుతున్నాయి. కానీ గురుకృప వల్ల గురు మంత్రం చేసిన వాళ్ళని ఇవి సరిగ్గా ఆచరించిన వాళ్ళని వాళ్ళ జీవితాల్లో కష్టాలు రాకుండా ఉన్నాయి రాకుండా ఉంటాయి అని కూడా నాకు నమ్మకం ఉంది. కనుక ఇది చెప్పిన చేస్తే మీకు అన్ని రకాలుగా అనుకూలంగా ఉంటుంది. ఈ యొక్క భ్రమలు ఉంటుంది కదా భ్రమనామ సంవత్సరము అని శుభకృష్ణ సంవత్సరం అండి శుభకృష్ణ భ్రమనామ సంవత్సరం ఎన్ని సంవత్సరాలు ఏంటంటే న్యాయాన్ని చేకూరుస్తాయి. ఎంతటి బలవంతుడు గర్వంతో విరవీగుతున్నా నేను అన్యాయంతో సంపాదిస్తానని ఎవరికుంటానని వాళ్ళు కూడా ఈ సంవత్సరాల్లో ఆనందంగా బ్రతకలేరు. అలాంటి వాళ్ళకి ఇబ్బందులు వస్తాయి. అలాంటి వాళ్ళు తన జీవితానికి బాగా గడుపుకోవాలన్న వాళ్ళకి సరైన న్యాయం ఈ సంవత్సరాల్లోనే జరుగుతుంది. ఈ వచ్చే 3 సంవత్సరాల్లో హాయిగా గుణవంతం చేసుకుని న్యాయంగా బ్రతికే వాళ్ళకు శుభ సూచకం ఇదండి. అన్యాయంగా బ్రతుకుని ఎవరు ఉదాహరణలో తీసుకుంటుంది నేను ఎవరికైనా దళాలు ఏం చేస్తాను చేస్తాను అంటున్న వాళ్ళు మాత్రం తప్పకుండా అనవసరమైన ఎందుకంటే ఈ సంవత్సరాలు న్యాయ సంవత్సరాలుగా చెప్పబడ్డాయి. ఇది 60 సంవత్సరాలు మధ్య సంవత్సరాలుగా చెప్పబడ్డాయి. ఇది తులాభరణలు మధ్యగా ఉంటాయి. కనుక ఇవి న్యాయం చేస్తాయి. వచ్చే సంవత్సరాలు ఏ విధంగా ఉంటాయి పోయిన సంవత్సరాలు ఏ విధంగా ఉన్నాయి మీరు గత 60 సంవత్సరాలు 60 సంవత్సరాలు వెతుకు వెతుకు వేసుకోకపోతే మీకు అర్థం అవుతుంది. 1924 వస్తుంది సిరికి సిక్స్టీ వస్తున్నా భారతదేశానికి లేదు చైనా ఇంటికి టిబెట్ వెళ్ళిపోయింది బంగ్లాదేశ్ వెళ్ళిపోయింది వెళ్ళి వెళ్ళినాయి రేపు కారణాలు కాదు మీరు 60 సంవత్సరాలు చూడండి ఏదో మనవరాజులు వచ్చింది. అయితే ఇవన్నీ ఎందుకు చెప్తున్నాయి మీ ఉదాహరణ మీ జీవితంలో కూడా. కనుక మనము ఎంత మనం అనుకుంటాం ఒక్కోసారి అప్ప నేను ఎంతున్నా అందరినీ చెడు చేసేవాళ్ళు బాగా బతుకుతున్నా నేను బాగా మా శ్రీ అనుకుంటాడు యాభై యువ సభలో ఉండే వరకు అవసరం సార్ న్యాయ జీవితాన్ని కూర్చుంటా న్యాయం తీసుకోవడం కాలు తీసుకుంటా నా అన్యాయ కనే వాళ్ళకు నేను న్యాయ కనే వాళ్ళకు కాలు హరేక అప్పని అప్పని గణన వస్తే పాస్ నేను మహాకాలి కృషి గురి తీసుకొస్తా తమ గురువు విరోధాన్ని దేవత అచ్చా హోమా గురు నేను గురు నేను దేవత కా హోమా దేవత అచ్చా నేత నేను ये जो धारणा है भाग और दिन तो प्रकृति में ही लगी हुई है. सुबह है 12 घंटे तो सुबह रात्रि भी है. हर एक जीवन में अंधकार भी है उजाला भी है पूर्णिमा भी है तो कृष्ण पक्ष भी है. ये सारी जीवन में चलते रहता है लेकिन इसके लिए प्रूफ नहीं दिया. हम देखते हैं कल तक अगर हम विंटर सीजन में देखते हैं तो सूर्य के पास जाके धूप में बैठते तो बहुत आनंद मिलता है लेकिन वही सफर में सूर्य के पास जाके घर में बैठे क्या भाई इतना बहुत डिग्री सारी डिग्री है उसी सूर्य को गाली देते हैं जो आज है. तब नदी के स्नान को जाते हैं तो नदी के बच्चे गए बहुत अच्छा बाढ़ आए हजार लोग पड़ गए तो नदी को गाने देते हैं बाढ़ आई सारा क्या नदी है. तो ये हमारी वायु है ऑक्सीजन ले रहे ठीक है तूफान आया मर गए लोग तो वायु को भी गाली देते हैं सोचते हैं भूकंप हो तो भूख लोग खाना नहीं आने वाले अच्छे भूकंप हो तो 10 लोगों को भूमि को नीचे लोग मर गए. तो ये प्रकृति का नियम है उसी को नहीं छोड़ता. तुम जो अन्याय करते हो उस अन्याय का फल भोगना ही पड़ता है. लेकिन जो न्याय से अपने गुणवत्ता के साथ अपने देवताओं के साथ गोबर चलता है उसे कभी भी न्याय होता है चाहे देर हो सकती है. हमने देखा है रामचंद्र जी कोई वनवास हुआ पांडवों कोई वनवास हुआ कृष्ण के रहे थे वर्ष के स्थान पर रहे थे भी उनको वनवास नहीं हुआ. लेकिन मैं कहता हूँ कि वे वनवास में भी अच्छे थे. हमें हमारा कहना क्या है वनवास में भी आनंद थे एक जीवन था आनंद के साथ रहते थे राज्य में रहते थे ठीक नहीं था. आज हमने कभी यह नहीं देखा कि रामचंद्र जी वनवास गए और रामचंद्र जी बीमार हो गए कभी सुना
कभी हनुमान जी बीमार हुए सुना है, हमारे पास कुछ ऐसे ही मंत्र हैं जिसको कभी भी बुखार आए या ऐसे बीमारियां हो तो इनका स्मरण करने के लिए कहा गया। हम स्नान करते समय अगर अपने गीले कपड़े पर केवल पानी से ही श्री राम कर उस कपड़े से धो लेते तो कोई भी कहते हैं हमारे पास में किसी प्रकार की स्किन की बीमारी नहीं होती। वैसे ही स्नान करते समय अगर ये इस मंत्र का एक मंत्र है जिसको शरीर निरोगी होता है कभी किसी प्रकार का रोग नहीं आता, जिसे कहा गया है ओम ह्रीम क्रीम श्रीम काली कंकारी मनोहने मनोवली मनोहनी मनोहनी सर्वजन स्वभाव। इस मंत्र को अगर हम स्नान करते समय बोलते हैं तो हमारे शरीर में किसी प्रकार का मकर नाम मकर गंगा को कहते हैं, तो इस देवी का ध्यान अगर हम करते हुए स्नान करते हैं इस मंत्र को पाल जाए बोलते तो हमारे में किसी प्रकार के रोग राई नहीं आते। हमारे पास तो कहता है राम को हनुमान जी को किस प्रकार हमारे को बुखार हो गए तो बुखार में क्या क्या है श्री कृष्ण बलभद्रश्च प्रद्युम्न अनिष्टकः तस्य स्मरणमात्रेण ज्वरं जाति दूरकः। इन चार नामों को श्री कृष्ण यानी उनके भाई बलभद्र उनके पुत्र प्रद्युम्न और अनिरुद्ध इनका स्मरण बुखार आए जब करते हैं तो हम कहते हैं कि बुखार कम होता है। अब उदाहरण की तरफ मेरी पोती बेटी थी मेरे दामाद बेटी बेटे बहुत बुखार था पसंद सब लोग परेशान हो गए तो मैंने मेरी बेटी मेरी पोती को कहा तो ये मंत्र बोलने बेटा तुझे उसमें मैं ऐसा ऐसा था उसका मंत्र बोला और सुबह देखते हैं बिना बोले की अच्छी हो गई। यानी एक उदाहरण दे रहा हूँ कि ये हमारे जीवन में इस मंत्र का व्रत आते समय इसका अगर हम पठन भी करते हैं तो हमारे को खुशी आते हैं हमारे मंत्रों में शक्ति है हमारे देवताओं पर हमारे गुरु पर और हमारे मित्रों पर हमें विश्वास है तो हम निश्चित रूप से इन सभी से बाहर आ सकते हैं। अभी मुझे भी क्लेम करने वाले बहुत ज़्यादा है पूरे हर देर में रोज उनका फोन क्या करता है पूरी आपकी तबियत भी थी दोनों मेरी तबियत को क्या होगा मैं ठीक हूँ मैं गुरु हैं मैं अच्छा है नहीं कोरोना बहुत पहला है आप ना मुझे लगा है कि आप पिरोड नाम ले गए हैं उसको बुखार आएगा वहाँ के लोगों का बुखार गया मैं जाने से मेरे को बुखार नहीं आया है। आप भुवनेश्वर गए हाँ गया भुवनेश्वर बहुत बड़ा है आपकी तबियत कैसी रोज ऐसे फोन के आने शुरू हो जाते हैं। मैं एक बात कहता हूँ आप उदाहरण करिए गुरु मंत्र जब करते हैं और निश्चित रूप से आप अगर अच्छी तरह से गुरु पर विश्वास करके गुरु मंत्र जब करते हैं तो मैं समझता हूँ कि ऐसी बीमारियों अपने पर हावी नहीं होती क्योंकि हमने कोई अन्याय करके किसी का कोई हड़पा नहीं है हम न्याय के साथ जीते हैं कि गुरु हमारे साथ है। हमें जरूर रखें कि हाँ थोड़े दिन के लिए मैं जैसा कहता हूँ नदी है तो थोड़े दिन सूख जाएगी लेकिन उसमें बाढ़ भी आएगी सूर्य है थोड़े दिन में मेघों जागरूक हो सकता है बाद में उसका उजाला भी होगा रात है जाए कि दिन भी आएगा इसी प्रकार हमारे जीवन में कुछ नहीं कुछ क्षण हर समय दिन ही रहना ऐसा प्रकृति नियम नहीं है रात भी आती है वैसे सुख और दुखों का हर बार आना और जाना होता है हमारे जीवन में इसके लिए हम उन दुखों को शादी की रात को कोसना या उस नदी को कोसना सूख गई है पानी नहीं ऐसा कुछ ना एक ठीक नहीं है तो हम इन सभी को जान कर अगर समुद्र जीवन जीते हैं तो हमारे जीवन में किसी प्रकार की कमी नहीं पड़ेगी। मुझसे जितना हो सकता है साल में आप किस प्रकार जीवन जी इसके बारे में मैंने ये पुस्तक लिखा है आप इस पुस्तक को पढ़ो और इसका आचरण करते हैं तो आपके जीवन में किसी प्रकार की कमी नहीं होगी। मैं पुनः आपको इस बड़े पर आशीर्वाद देता हूँ। अब थोड़ी देर के लिए नागराज जी हैं यहाँ या महाराज कोई भी है तो तुम्हें आज की तेलुगु पचड़ी उगाली की जो बोलते हैं वो तीर्थ के प्रसाद की कहते हैं कि आज के दिन वो जो अपने गुरुग्रह से इस पचड़ी को खाते हैं और समर्थन पर निर्मित आया जीवन जीते हैं यानी किस प्रकार का रोग उनको प्राप्त नहीं होता अभी देते हैं और मेरे तरफ से जो भी आज उगादि का नया दिन है आप प्रसाद ग्रहण करते जाएँ आशीर्वाद देता हूँ। एक बार देखो करेंगे बोलो बोलो पुण्य सब गुरुदेव भगवान की जय माता जी की जय गुरुदेव जी जय सिद्धाश्रम जी जय सिद्धाश्रम धारण परिवार की जय बोलो हर हर महादेव। ये सब होने पर भी इतनी नवरात्र रहने पर कोरोना का इतना तो कहर तो गए साल की था इस साल भी है लेकिन फिर भी 1921 गुरु जी का जन्मदिवस कंचनजंगा में मनाने का रोज फोन आते हैं गुरु जी कोरोना बढ़ रहा है मैं बोला वहाँ तो सिक्किम तक नहीं बढ़ेगा पश्चिम बंगाल में रुक जाएगा हम जाके आने के बाद हो सकता है आप देखिए तो इस बार जरूर कंचनजंगा जाएंगे और गुरु जन्मदिवस मनाएंगे ये मेरी धारणा है और हम गुरु जन्मदिवस के लिए जा रहे हैं और ये रुद्रचंडी का पाठ मैंने करने के लिए कहा है इसलिए कि रुद्रचंडी अग्नि तत्व का अपने अग्नि तत्व से रुद्र और चंडी दोनों में जो इस वर्ष इस नवरात्रि में उसका
पाठ करते हैं उसके ऊपर किसी प्रकार की बीमारियां दूसरी छाया का ग्रहों का प्रभाव नहीं होगा जो रुद्रचंडी का पाठ करेंगे। आप सभी को आशीर्वाद देता हूँ। रुद्रचंडी का पाठ मैंने वैसे व्हाट्सएप पर साधकों के लिए भेजा है, प्रिंट भी किया हूँ, आप उसको पाठ भ्रमण कर सकते हैं। आज नवरात्रि का पहला दिन है, आप सब लोग प्रसाद ग्रहण करें। मैं अभी एक घंटे के बाद रुद्रचंडी का हवन पहले दिन का करूँगा। नागराज जी है मेरे पास, आपको जाना है, हवन करता हूँ और आज पहले दिन से रुद्रचंडी का पाठ हवन करता हूँ। इसलिए आप सभी को पुनः आशीर्वाद देता हूँ। मैं हवन करने के लिए जाता हूँ। आप सब लोग की पुस्तकें जो आपके बारे में नक्षत्र ग्रहों के बारे में रखी हैं उसको आप आपके पास रख लो और उसके साथ जो भी उसमें आचरण कहा गया है वो आचरण आप करें। और आज से जब तक मैं आप रुद्रचंडी का पाठ करूँगा और मुझे ये विश्वास है कि जो लोग मेरे साथ कंचनजंगा आ रहे हैं उसमें पहले दिन सिद्धाश्रम के आत्माओं का आह्वान का प्रयोग करवाऊँगा रात में 19 के दिन। 20 के दिन हम उन जगह जाएंगे जहाँ कर्तव्य जहाँ योगियों का स्थान होता है वहाँ दर्शन के लिए 20 तारीख को जाएंगे और 21 तारीख के दिन परंतु सदगुरुदेव का जन्मदिन और गुरुदेव का आह्वान करेंगे कि गुरुदेव आप सिद्धाश्रम के आश्रम के दर्शन लेकर जाओ। यह 3 दिन का कार्यक्रम मैं कंचनजंगा में बनने करने जा रहा हूँ। आप सभी लोगों को आशीर्वाद है जो कंचनजंगा आ रहे हैं, सर्दी के कपड़े जरूर लें, सर्दी रहती है, सर्दों का कहना है, जो आ रहे हैं तो वो लोगों को कह रहा हूँ और सहकार्य करें क्योंकि ऐसी जगह जा रहे हैं जहाँ हम पहली बार बहुत दूर जा रहे हैं, आपको किसी प्रकार की कमी तो नहीं होने दूंगा। कहते हैं कि वो जो जहाँ हम उतर रहे हैं, क्या नाम बताऊँगा, बागडोगरा जहाँ उतर रहे हैं वहाँ से जो अपना स्थान है वो 60 किलोमीटर है, लेकिन 60 किलोमीटर पूरा पहाड़ी रास्ता है, स्पीड है, घंटे को 10 या 15 किलोमीटर से ज़्यादा है तो 5 घंटे लगते हैं। हम सब लोग वहाँ ट्रेन के लोग सुबह पहुँच जाएंगे, मैं 11-12 बजे तक पहुँच जाऊँगा और हम गए तक 5 बजे जाएंगे। रात में मैं आपको उस रुद्रचंडी पाठ का साधना करवाऊँगा या गुरु साधना करवाऊँगा जो स्वामी विश्वेश्वर जी की है और दूसरे दिन हम उस कर्तृक्ष के पास जाएंगे जहाँ सारे सिद्धाश्रम के योगी मीटिंग के रूप में आते हैं, वहाँ दर्शन करके आएंगे और 21 तारीख के दिन हम गुरु जी का आह्वान और सिद्धाश्रम के योगियों का आह्वान करके साधना करवाता हूँ, जिससे हम जिस किसी से जैसे गुरु जी ने मुझे वादा किया है कि दूषित उदरा करके दर्शन दूंगा, प्रयत्न मेरा है दर्शन देना दे उनकी इच्छा है, मैं उन्हें जबरदस्ती तो नहीं कर सकता लेकिन प्रार्थना जरूर करता हूँ कि वह हमें दर्शन दें। इस प्रकार हम गुरु जी का जन्मदिन मनाएंगे। ये 4 दिन यहाँ रुद्रचंडी पाठ रहा, गुरु रात में करूँगा, सूर्य रुद्रचंडी का पाठ करूँगा। आप सभी को आशीर्वाद देता हूँ कि कार्यक्रम में और प्रसाद दर्शन करके जाए। यहाँ पल्लविता हमारी स्वप्नाली जी और तीर्थ दे देंगे, आज का पचड़ी ले लेना, उगाली पचड़ी ले लेना और नागराज सब देंगे के बाद आपको इन पुस्तकों को ग्रहण करें और इसका ज्ञान प्राप्त करें। आशीर्वाद देता हूँ।